समंदर की गहराइयों में एक मछली रहती थी जिसे कोई नहीं देख सकता था। बस एक खौफनाक स्याह साया नजर आता था। लोग कहते थे ये शेडू फिश किसी को जिंदा नहीं जाने देती। एक दिन माही गैर सामी ने उसे पकड़ने का फैसला किया। उसने खून से भरा हुआ खास चारा डाला और रात भर इंतजार किया। अचानक जाल में एक जोरदार झटका। सामी ने खींचा तो पूरा समंदर हिल गया। जब जाल बाहर आया तो वो खाली था, लेकिन सामी के हाथ पर एक अजीब निशान था जो आहिस्ता आहिस्ता सियाह हो रहा था। अगले दिन सामी गायब हो चुका था। बस उसकी कश्ती पर एक सियाह साया नजर आया। क्या शेडू फिश ने सामी को अपना शिकार बना लिया? क्या ये निशान किसी समंदरी लांत का आगाज था?